सोचो, पंजाब की जमीन पानी में डूब गई और 2 मिलियन लोग घरों से बेघर हो गए। अगस्त 2025 में मानसून ने 26% ज्यादा बारिश बरसाई। सतलज, रावी और चनाब दरियाओं में पानी की सतह रिकॉर्ड हद तक पहुंच गई। गांव शहर सब रास्ते पानी में डूब गए। रेस्क्यू टीमें दिन रात काम कर रही हैं। कश्तियों और हेलीकॉप्टरों से लोगों को निकाला जा रहा है। बच्चे, बुजुर्ग और औरतें कैंपों में पनाह ले रही हैं। किसानों की फसलें तबाह, घर गिर गए, सारी जिंदगी की कमाई पानी में बह गई। 2 मिलियन लोगों का मुस्तकबिल अब भी गैर यकीनी है। ये सिर्फ सैलाब नहीं, ये माहौलियाती तब्दीली और पानी के गलत इस्तेमाल का एक इंतबाह है। क्या हम अगली बार बच पाएंगे? कमेंट्स में बताएं, क्या हम इस तबाही से कुछ सीख रहे हैं या नहीं।